कि तुम्हें पाने का जुनून था, शायद इसलिए सारी हदों से गुजर गया मैं। कि तुम्हें पाने का जुनून था, शायद इसलिए सारी हदों से गुजर गया मैं। और तुमने तो बस पबजी खेलने को कहा था, तेरे लिए तो फ्री फायर प्लेयर बन गया मैं। और नींद का क्या कसूर जो आती नहीं रात भर, कि नींद का क्या कसूर जो आती नहीं रात भर। अरे कसूर तो फ्री फायर का है जो सोने नहीं देता।